हेलो बच्चों, आपने पढ़ा होगा कि हाइड्रोजन गैस पॉप साउंड क्रिएट करता है। तो चलिए इस एक्सपेरिमेंट को हम लोग करते हैं। हम लोग देखो क्या कर रहे हैं, यहां पे हम वाटर ले रहे हैं। क्या लिए? वाटर। अब हम इसमें क्या कर रहे हैं, कास्टिक सोडा को ऐड कर रहे हैं। तो देखो अब हम क्या कर रहे हैं, इसमें एल्युमिनियम फॉयल को ऐड कर रहे हैं। आप पढ़े होंगे कास्टिक सोडा NaOH जब मेटल यानी एल्युमिनियम से रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, सोडियम एल्यूमिनेट प्लस हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा। तो चलो देखते हैं रिलीज करता है या नहीं। तो आप देख सकते हैं यहां पे रिएक्शन होना स्टार्ट हो चुका है ना। तो देखो क्या ये पॉप साउंड क्रिएट करता है, तो चलिए देखते हैं हम लोग।